गांधी विजयभाई, गुजरात प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष महोदय श्रीमान ओम माथुर जी, और आज इस रोड शो की शुरुआत पर आए हुए प्यारे कार्यकर्ता भाइयों बहनों, आप सभी को मेरा नमस्कार। आज गांधीनगर लोकसभा क्षेत्र से मैं भारतीय जनता पार्टी के प्रतिनिधि प्रत्याशी के रूप में नामांकन करने जा रहा हूं। जब मैं इस चौराहे पर सरदार पटेल कॉलोनी के रोड पर खड़ा रहकर यहां बोल रहा हूं, तब मुझे 1982 के दिन याद आते हैं। इसी नारायणपुरा वार्ड की संघवी हाई स्कूल बूथ के एक बूथ के अध्यक्ष के रूप में मैंने अपना काम शुरू किया। बूथ पर पोस्टर चिपकाते चिपकाते, वॉल पेंटिंग करते करते, पर्चा बांटते बांटते आज विश्व की सबसे बड़ी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में भारतीय जनता पार्टी ने मुझे पहुंचाया है। मित्रों, यहां मेरे साथी जो है, मेरे नेता सारे हैं, वरिष्ठ हैं, उन्होंने मेरी प्रशंसा में कुछ न कुछ कहा है। मैं सबको निवेदन करना चाहता हूं कि मेरे जीवन में से अगर भारतीय जनता पार्टी को निकाल दो तो केवल और केवल शून्य बाकी बचता है और कुछ नहीं बचता है। जो कुछ भी मैंने प्राप्त किया, जो कुछ भी सीखा और जो कुछ भी देने का प्रयास किया पार्टी को, देश को, ये सभी भारतीय जनता पार्टी की देन है। और इस गांधीनगर क्षेत्र से, जहां श्रीमान लाल कृष्ण आडवाणी जी लंबे समय तक सांसद रहे, अटल जी भी इसी क्षेत्र से सांसद रहे, पुरुषोत्तम गणेश मावलंकर जी जिस क्षेत्र से सांसद रहे, उस क्षेत्र से मेरा सौभाग्य ही है कि आज मुझे इसी क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी प्रत्याशी बनाने जा रही। मित्रों, यही क्षेत्र से मैं 5 बार विधायक रहा। यही क्षेत्र में 25 साल तक चुनावी राजनीति सफलतापूर्वक आप सबके आशीर्वाद से की। आज मैं राज्यसभा का सदस्य हूं, मगर मैं राज्यसभा के लिए सदस्य तब बना जब लोकसभा के चुनाव नहीं, और मैं जनता के बीच में रहने वाला आदमी हूं। पार्टी ने मुझे लोकसभा लड़ने की अनुमति दी, इसके लिए शीर्षस्थ नेतृत्व के प्रति मेरी कृतज्ञता व्यक्त करता हूं। मित्रों, मैं लंबी बात करना नहीं चाहता। ये चुनाव जो है एक ही मुद्दे पर लड़ा जाने वाला है कि इस देश का नेतृत्व कौन करेगा। आज ये देश का नेतृत्व कौन करेगा मैं पूछता हूं, तो अरुणाचल से कन्याकुमारी और कामरूप से लेकर गांधीनगर तक हर जगह एक ही आवाज आती है, मोदी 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 मोदी। और 5 साल के अंदर ही ये विश्वास क्यों बना है? 5 साल के अंदर ही गुजरात का एक मुख्यमंत्री, जो मुख्यमंत्री बनने के पहले गांव का प्रधान का चुनाव भी नहीं लड़ा था, वो आज पूरी देश की जनता का लाडला क्यों बना है? क्योंकि 70 साल तक देश की जनता जिस नेता की राह देख रही थी, वो नेतृत्व देश की जनता को श्री नरेंद्र मोदी जी में दिखाई पड़ता है। मेरे पूर्व अध्यक्ष नितिन जी यहां बैठे, राजनाथ जी बैठे हैं। भारतीय जनता पार्टी एक विचारधारा की पार्टी, दीनदयाल उपाध्याय जी के अंत्योदय गरीब कल्याण के सिद्धांत पर आगे बढ़ने वाली पार्टी, देश के 50 करोड़ गरीबों के जीवन में उजियारा लाने का प्रयास एक 5 साल के अंदर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। और राजनाथ सिंह जी ने अभी बात की, एयर स्ट्राइक की बात की, सर्जिकल स्ट्राइक की बात की।
मित्रों, आज देश के सामने सवाल है कि देश को सुरक्षा कौन दे सकता है, और देश को सुरक्षा एक ही व्यक्ति दे सकती है, एक ही पार्टी दे सकती है। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी दे सकते हैं, और भारतीय जनता पार्टी और एनडीए की सरकार देश को सुरक्षा दे सकती है। मित्रों, मैं लंबी बात करना नहीं चाहता। अभी एक लंबा रोड शो है, रास्ते में भी जनता खड़ी है, काफी देर हुई, चिलचिलाती धूप है। मैं आप सभी को आज अपील करने आया हूं कि मोदी जी देश के प्रधानमंत्री दोबारा बनने जा रहे हैं, निश्चित। मोदी जी देश के प्रधानमंत्री बनने वाले ही है, मगर मैं गुजरात की जनता को अपील करना चाहता हूं कि गुजरात की 26 सीटें नरेंद्र मोदी जी की झोली में डाल दीजिए, और गुजरात अपने ये बेटे को शान के साथ प्रधानमंत्री बनाए, इस दिशा में आगे बढ़े। मित्रों, आज गांधीनगर की क्षेत्र की जनता को भी मैं आश्वस्त करना चाहता हूं कि मोदी जी के नेतृत्व में केंद्र में भाजपा की सरकार बनने वाली है। यहां विजय भाई के नेतृत्व में, नितिन भाई के नेतृत्व में भाजपा की सरकार चल रही है। गांधीनगर क्षेत्र का विकास हम सभी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के लिए कमिटमेंट है, और आज गांधीनगर क्षेत्र पूरे देश में सबसे विकसित क्षेत्रों में से एक क्षेत्र है। अडवाणी जी के विरासत को मैं बड़ी विनम्रता के साथ, तहे दिल से, बड़े परिश्रम के साथ आगे बढ़ाने का प्रयास करूंगा। आज के दिन देश भर के सभी नेता लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए आज तक, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।